बार बार खांसी में दवा लेना सही नहीं होता। एक आसान और देसी तरीका बताता हूं। एक चम्मच शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाइए। इसे धीरे धीरे लें। दिन में 2 बार, सुबह और रात। शहद गले को आराम देता है और अदरक सूजन कम करता है। ये तरीका सालों से इस्तेमाल हो रहा है और खांसी में सच में राहत देता है। अगर ऐसे देसी उपाय पसंद हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर